ब्लेड कब आया? एक बार नागपुर में आया था, करीब 1.5 साल से ऊपर हो गया। 1.5 साल से हाँ, एक बार मूवी में आया था हमें 6 महीने। इसके बाद आया? उसके बाद करेंगे। जब भी ब्लेड आता है, ब्लेड का मतलब आप लोग समझते हैं क्या होता है? क्या थोड़ा बोलेंगे आप लोग, बताएं। थोड़ा आपसे पूछा क्या होता है ब्लेड? नहीं, ब्लड खून वो तो कहाँ से गिरता है? नाक से गिरता है। नाक से भी गिरता है, वो मुंह से। खून अलग होता है। मुंह से। ब्लेड आता है मुंह से। ब्लेड आता है मुंह से। वो मुंह से जो ब्लेड आता है वह खून बहुत बड़ा खतरनाक होता है, यानी उसमें जान के जोखिम होते हैं। मुंह का जो खून से ब्लेड आता है ना, बड़ा जान जोखिम में होती है। उसके बारे में इतनी जान जोखिम में होती है, लोग आप बहुत से डॉक्टर साहब को ये कह देते हैं कि इसको मतलब जो टीबी की बीमारी हो गई है। इसकी बीमारी टीबी की बीमारी। अगर इस विषय में टीबी की बीमारी अगर कोई डॉक्टर साहब दोहराते हैं कि टीबी की बीमारी हो रही है या 10-15 साल से खांसी आ रही हो, इस बात का विशेष ध्यान देना कि 10-15 साल से खांसी आ रही हो या ब्लेड गिर रहा है मुंह से, तो आप घबराए ना, शांति पूर्वक श्रद्धा से बाबा के दरबार में आए और फिर देखो बाबा का चमत्कार। कि आप ये सोचो कि आप घबरा जाओ ब्लेड आने से कि ब्लेड आ रहा है तो अब हम जो बचेंगे नहीं। अभी बैठ जाओ बहन, अभी थोड़ा पस्सा चढ़ा के थोड़ी देर बाद। तो ब्लेड से बिल्कुल ना घबराएं आप लोग, कोई भी हो, छोटा बच्चा हो या अन्य कोई भी हो, ब्लेड से बिल्कुल ना घबराएं। मगर इतना ध्यान रखें, ब्लेड की जानकारी तुरंत फ़ोन लगा दें, या न सोचें कि रात के 2 बज रहे हैं या 12 बज रहे हैं या 1 बज रहा है। इस बात का ध्यान रखें। 12-1 बजे फ़ोन लगा दो, 2 बजे रात को लगा दो, जिससे कि आप लोगों को फायदा और बीमारी ज़्यादा रूप धारण नहीं कर सकती। जो डॉक्टर साहब कह देते हैं इस विषय में, भैया ये जगह छोड़ दो थोड़ी, डॉक्टर साहब ये कह देते हैं कि इनको टीबी हो गई है, टीबी घोषित कर दी है। आप भाई लोग कोई डरे नहीं टीबी से, डरने के लिए ज़रूरत नहीं है टीबी से। टीबी के मरीज के साथ क्या किया जाता है, उसके बर्तन अलग रख दिए जाते हैं, बिस्तर अलग लगा दिया जाता है, यानी घर से सदस्य को बाहर, यही लक्षण है। वह बेचारा ना डरे, श्रद्धा के अनुसार दरबार में आए। एक बार नहीं, कई लोगों से आपका मैं साक्षात्कार भी कराऊंगा जो 15-15 साल पुराने लोगों को बीमारी थी, खांसी थी, और खांसी की वजह से ये लोग बेचारे बहुत परेशान हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, एकदम दुबले पतले हो जाते हैं। इसलिए लोग बाग उनसे घृणा करने लगते हैं। पर ऐसा ना करें, दरबार में अवश्य आए और फिर देखो बाबा का चमत्कार। 7 गुरुवार के अंदर में वह मरीज अपने आप ये कह दे कि बाबा मुझे कितना आराम है और कितना नहीं है, तो आप मान जाना कि सिंहमारी धाम के कोई बाबा थे, अन्यथा जो है नहीं मानना। कोई भी बहन भाई, छोटा बड़ा बच्चा, 7 गुरुवार के अंदर अगर आराम ना मिले, जो अपनी श्रद्धा लेकर के आया, मगर इतना ही रखना कि श्रद्धा बनाए रखना है। क्यों? सच्चा श्रद्धा तन मन धन से, दिखावटी न करना कभी भी। एक गुरुवार में जैसे आराम नहीं मिलता है, दूसरे में नहीं मिलता है, तो अपने भाव विचारों को बदल डालें। भाव विचार का मतलब समझते हो आप क्या होता है? अपने मन ऐसा निर्मल बनाने, बाबा मुझसे ऐसी क्या भूल हो गई है जिससे आप हमारी विनती नहीं सुन रहे, हमारी पुकार नहीं सुन रहे। करुणा से अगर पुकार हो गई ना, दौड़े चले आए। अभी थोड़ी देर बाद बताता हूँ ना, बाबा कभी ये देखते हैं कि इसका रूप सांवला या गोरा है, उन्हें तो केवल मन और प्रेम से आधी रात को पुकारोगे तो दौड़ ऐसी लगा देंगे कि तुम्हें तो पता ही नहीं चलेगा कि 5 मिनट में हमारे पास कौन खड़े। वो भक्त आपके सामने हैं। अभी हम बताएंगे भी 5 मिनट क्या चीज़ होती है इन भैया के बाद में। ब्लेड के बारे में ध्यान रखना, कभी भी ब्लेड गिरे, डॉक्टर साहब के पास जाओगे आप, 1000-2500 रुपया तो नॉर्मल होता है ना इतना, इसलिए घबराए नहीं। और कभी कभी इनमें जान भी चली जाती है, क्योंकि गोटा ऐसे निकलते हैं यहाँ से कि जान भी चली जाती है। अगर गोटा आ गया अड़ गया ना यहाँ तो नुकसान हो जाए। बोलो सिंहमारी धाम की, बोलो हारे के सारे की, बोलो भोले बाबा की।